अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद तो आप बिल्कुल ठीक और खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप फ्री ऑफ कॉस्ट 1 मिलियन हैमस्टर टोकन कैसे हासिल कर सकते हैं, उसके लिए किस चीज़ की ज़रूरत होती है। तो दोस्तों, फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमें डेली बेसिस पे एक वर्ड दिया जाता है, जिसको यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ। यहाँ पे कोड की मदद से टाइप किया जाता है और 1 मिलियन फिर हमें जाके रिसीव होता है। ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल इस पर क्लिक करना है। अर्न पर टैप पे 3 बार मैं क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाला रेड हो गया। उसके बाद यहाँ पे प्राइस शो हो रहा है। तो अब हमें क्या करना है, हमारा जो आज का वर्ड है वो है फोर्क, FORK। अब FORK को वो यहाँ पे कैसे टाइप करना है मैं आपको दिखा देता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमें F टाइप करना है। दोस्तों, F के लिए 2 बार हमें टैप करना है एक साथ, 1 2। उसके बाद होल्ड करना है, फिर टैप करना है। ये आप देख सकते हैं मेरे पास थोड़ा नेट का प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से ये नहीं हो रहा है। ये आप देख सकते हैं F का वर्ड लिखा हुआ आ गया। उसके बाद हमें लिखना है O। दोस्तों, O के लिए 3 बार हमें होल्ड करना है। ठीक है, ये एक बार होल्ड करके छोड़ दिया, फिर होल्ड किया, फिर छोड़ दिया, फिर होल्ड किया, फिर छोड़ दिया। FO आ गया। अब हमें लिखना है R। दोस्तों, R के लिए एक टैप करना है, फिर होल्ड करना है, फिर टैप करना है। मैं आपको दिखा देता हूँ। एक टैप किया, फिर होल्ड किया, फिर टैप किया। यहाँ पे आप देख सकते हैं FOR लिख के आ गया। अब हमें लिखना है K। दोस्तों, K के लिए एक होल्ड करना है, फिर टैप करना है, फिर होल्ड करके छोड़ देना है। FORK ये वर्ड लिखा हुआ आ गया और यहाँ पे लिखा हुआ नज़र आ रहा है कि द कोड इज़ करेक्ट, यू आर अ रियल डिटेक्टिव। और टेक अ प्राइज़ ये वाला बटन आ गया। अब टेक अ प्राइज़ पे क्लिक करके हम 1 मिलियन को रिसीव कर लेते हैं। दोस्तों, आप भी इस तरह रिसीव कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अली भाई को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।